नाजरीन, जैसे पहले इस तोते की हमने वीडियो बनाई थी कि इसकी चोंच टूट गई है और मेरा ये ख्याल था कि ये तोता बच नहीं पाएगा, लेकिन आप देख सकते हैं कि इसकी दूसरी चोंच अभी आ रही है। और ये देखिए इसकी चोंच काफ़ी जो है ना, देखिए पूरी तरह अभी टूट गई है और इसकी दूसरी चोंच अभी आ रही है और ये टूटी हुई चोंच के साथ कांटा भी है। आगे हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह जो है ना टूटी हुई चोंच के साथ खा रहा है और अभी तक ज़िंदा है। तो ये देखिए अभी इंशाल्लाह वो नीचे आएगा। जैसे हम फीड डालेंगे वो टूटी चोंच वाला तोता नीचे आएगा और उसी चोंच से खाएगा। तो अभी हम देखते हैं हमारे पास ये वो आता है या नहीं आता है। इंशाल्लाह आएगा, नीचे आएगा, लाजमी आएगा। तो नाजरीन, हमने फीड डालना शुरू किया है और कोशिश करेंगे कि वो नीचे आ जाए, वो टूटे चोंच वाला तोता। तो ये देखिए बाकी तो नीचे आ रहे हैं और उसका देखते हैं कि वो आएगा या नहीं आएगा। अभी कोशिश करेंगे कि वो तोता नीचे आ जाए और अपना फीड जो है ना वो खा ले। तो ये बाकी सारे तो नीचे आ गए और वो अभी देख रहे हैं, मेरे ख्याल से ऊपर बैठा हुआ है वो रहा। तो वो सामने ये वहाँ से उड़ कर यहाँ आ गया अभी। तो अब जो है ना हम यहाँ मिट्टू जो हमारे कंधे पे बैठा हुआ है उसको जो है ना ये फीड वाली जो है ना बर्तन के पास बैठा देते हैं और ये इसको जो है ना अभी ये वाला फीड इधर रख देते हैं, क्योंकि ये नीचे तो होगा तो ये सारा गिराएंगे। और ये देखिए ये हमारे पास आ गए। अभी ये फीड हमारे हाथ में है, ये लोग खा रहे। तो हम देखते हैं अभी कि वो टूटे चोंच वाला जो है ना वो नीचे आता है या नहीं आता है। तो कोशिश करेंगे कि वो नीचे आ जाए और इसकी वीडियो हम बना ले। ये ऊपर बैठा हुआ है, ये देखिए नाजरीन, ये यहाँ से उड़कर वहाँ चला गया है अभी। तो उस बेचारे का जो है ना चोंच बिल्कुल टूटे हुआ है और ये देखिए ये आ गया। तो ये नीचे आ गया अभी। देखिए अब देख सकते हैं कि इसने जो है ना फीड खाना शुरू कर दिया है। और ये नाजरीन देख सकते हैं आप, इसकी चोंच टूटी हुई है और फिर भी ये जो है ना फीड खा रहा है। तो मेरा तो ये ख्याल था कि ये ज़िंदा नहीं बच पाएगा, क्योंकि इसकी चोंच बहुत ज़्यादा टूटी हुई है बिल्कुल जो है ना। अभी ये फिर से उड़ गया है नाजरीन और ऊपर जाके बैठ गया है। तो देखते हैं अभी ये आ गया हमारे पास, नज़दीक आ गया। ये देखिए इसकी चोंच बिल्कुल जो है ना टूटी हुई है। ये देखिए साइड से आप लोगों ने देख ली है इसकी चोंच, कि इसकी चोंच बिल्कुल टूटी हुई है, थोड़ी सी बस अटकी हुई है और फिर ये गिर जाएगी। तो फिर भी जो है ना ये अपना फीड खा रहा है और अभी तक जो है ना सेहतमंद है। तो देख सकते हैं नाजरीन, ये फिर जो है ना नीचे आ गया फीड खाने के लिए। ये देखिए नाजरीन, टूटी चोंच के साथ ही फीड खा रहा है। थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं इसके ऊपर ताकि आपको साफ नज़र आए इसकी चोंच। देखिए देख ले इधर आ गया ये देखिए। तो ये देखिए इस बेचारे की चोंच बिल्कुल टूटी हुई है और फिर भी जो है ना ये खा रहा है। माशाल्लाह से ये जो है सेहतमंद भी है। तो ये देखिए, ये अभी करीब से देख लीजिए, ये आ गया। तो बाकी भी आप देख सकते हैं कि किस तरह जो है ना फीड खा रहे। हमारे कॉकटेल भी नीचे आ गया और लव बर्ड, चूँकि हमारे जो लव बर्ड है वो नीचे इसलिए नहीं आते क्योंकि वो काफ़ी शर्मीले है और जब तक मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा वो नीचे नहीं जाएंगे। तो हम भी अब यहाँ से जाएंगे, क्योंकि अब हमारे लव बर्ड है उनको भी जो है ना काफ़ी भूख लगी है और वो इसलिए नीचे नहीं आ रहे, क्योंकि मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ। और ये लव बर्ड क्योंकि शर्मीले होते हैं तो इसलिए वो नीचे नहीं आते। और बाकी ये बजीज और कॉकटेल इतनी शर्मीले नहीं होते, इनमें इतना डर नहीं होता है, वो आ जाते हैं। ये देखिए लव बर्ड जो है अभी इसको भूख लगी हुई है और इसने पालक खाना शुरू कर दिया है।
लेकिन जो है ना ये बाजरे का जो है ना इसको बाजरे की तलब लगी हुई है, तो इसलिए ये अभी जो है ना इधर नहीं आ रहा है, क्योंकि इधर मैं बैठा हुआ हूँ। तो अभी हम ऐसे यहाँ से चलते हैं, क्योंकि हमारे जो है ना बर्ड्स है, लव बर्ड्स को काफ़ी परेशानी हो रही है। तो अगली वीडियो के लिए फिर हम आपके खिदमत में हाजिर होंगे और अगली इस तरह की वीडियो बनाएंगे। तो अभी के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।